वेलकम। अस्सलामुअलैकुम गाइस, आप देख सकते हैं इधर की ये कितनी गंदी है रोड, उधर से भी पीछे से। आप आगे को दिखाते हैं, आपको पीछे से भी हम दिखाएंगे जल्दी जल्दी। इधर देखिए मिट्टी हुआ है, इधर बड़ी मिट्टी है। हम चढ़ रहे हैं, हम इधर मामा चलो चलो। आप देख सकते हैं 5000 की ये रोड थी, मगर ये बारिश की वजह से सारी गंदी हो गई है। आपको आगे दिखाते हैं आप लोगों को। आप देखो, इधर कैमरा करिए, देख सकते हैं इधर कितनी गंदी रोड है, कचरा फेंका है इधर इतना गंदा रोड है कि मेहमान भी इधर से नहीं आ सकते। अगर वो बोलेंगे कि इनका रोड कितना खराब है, गंदा है, इसलिए ये सब बर्फ और बर्फबारी से हुई है। आपको हम दिखा सकते हैं, इधर से सब कुछ गंदा हो गया है, सब कुछ गंदा है, कचरे फेंके हैं इन्होंने इधर से। जितना उन्होंने फेंका उतना हम नहीं बता सकते, हम आगे भी बढ़ेंगे। देखिए हम नीचे अब उतर चुके हैं और हम आपको दिखाते हैं उधर से देखिए पानी क्या भरा है। आपको आगे भी दिखाते हैं ज्यादा। आपको ये पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।